आज हम लेसन रीड करेंगे लेसन नंबर 11 साउंड ऑफ डबल एस, डबल एल एंड डबल एस, डबल एल एंड डबल एस। जैसे बी ए डबल बॉल, डी ओ डबल डॉल। उसके बाद आगे है डब्ल्यू ई डबल वेल, बी ई डबल बेल, एस एच ई डबल शेल, पी यू डबल पुल। उसके बाद आगे ऑल, रोल, सेल, टिल, फॉल, पॉल, टेल, किल, वॉल, ट्रॉल, फैल, हिल, ऑल, स्क्रॉल, स्मेल, मिल। उसके बाद में आगे हम देखते हैं डबल एस, जी एल ए डबल एस ग्लास, सी एच ई डबल एस चेस, सी आर ओ डबल एस क्रॉस। उसी तरह आगे ग्रास, ड्रेस, टॉस। मोर वर्ड्स में देखो पास, किस, मैस, बॉस, मास, मिस, प्रेस, मॉस, ब्रेस, हिस, स्ट्रेस, ग्रॉस, क्लास, ब्लिस, रिसेस, अक्रॉस। उसके बाद आगे वर्कशीट में हम देखते हैं। वर्कशीट क्या कहती है हमारी, आइडेंटिफाई पहचानो द पिक्चर, पिक्चर्स को एंड टिक करेक्ट द करेक्ट वर्ड। इन जो ये पिक्चर्स दी गई है इनमें से इसका नाम आगे दिया हुआ है, इनमें से इसका सही नाम क्या है, सही नेम क्या है वो आपने टिक कर। जैसे ये क्या ग्लास है, क्या ये एस है, क्या ये चेस है, नहीं ये क्या है एस है, तो आपने इसको टिक करना है बस। उसके बाद में ये शेल है, स्मेल है, पहला ये क्या है शेल है। उसके बाद में ये क्या कर रहा है कि कार जो है कार है उसके अंदर जो है पेट्रोल को फिल कर रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा फिल। और ये अपने जो है बेबी है, बच्चा है, इसको क्या करें ये इसको किस करें, यहाँ पे क्या जाएगा किस आ जाएगा। तो इसी तरह का इसको करना है। उसके बाद आगे बी पार्ट, फिल इन द ब्लैंक्स विद डबल एल और डबल एस। उसके बाद इसमें एम ई डबल एस मैस, टी ई डबल एल टेल, एस एम ई डबल एल स्मेल। इस तरह इसको जो अपने बच्चों ने पूरा करना है। तो स्टूडेंट्स ये तो था आज का लेसन। आप सभी बच्चों को पार्ट ए और पार्ट बी ये तो करना है बुक के ऊपर, और उसके बाद में जो स्टार्टिंग से हमने जैसे लेसन स्टार्ट किया था मैं दोबारा बता देता हूँ आपको। यहाँ से बॉल से लेकर के और मिल तक, उसके बाद में ग्लास से लेकर के और एक्रॉस तक, ये जो है स्पेलिंग्स जो है आपने सभी बच्चों ने जो आपकी इंग्लिश की जो फेयर नोटबुक है उसके ऊपर राइट करना है। और जो एक्सरसाइज है इसकी ए और बी वो सभी बच्चों को बुक के ऊपर ही करनी है। थैंक यू।